तो हेलो गाइस, आज हमारा ड्यूटी लगता है सुबह 4 बजे से, जो कि सबसे पहले उठ के ब्रश कर लेता हूँ। आ जाता हूँ फैक्ट्री में, जो कि आलू कढ़ाई में डाल के मसाला मिला देता हूँ। इसके बाद टोका काट लेता हूँ। टोका काट लेने के बाद हमारा मसाला हो जाता है रेडी। इसके बाद लोहिया दबा के रोटी बेलने लगता हूँ। इसके बाद इधर बन रहा है चिकन, जो कि चिकन हो गया रेडी। तो इसके बाद आ जाता हूँ रूम में, नहा धोवा के रेडी हो जाता हूँ, जो कि चिकन और रोटी खा लेता हूँ। तो इसी के साथ होता है हमारा ब्लॉग खत्म। तो भाई को फॉलो जरूर कर लीजिएगा।